Hello everyone, I hope all of you are doing fine and all of you are studying really well at your homes right now. So, अभी मुझे सबसे ज़्यादा requested जो video आ रहा है, that is कि class 11th में जो बच्चे अभी pass out हुए हैं, जो class 12th में जाने वाले हैं, those who are preparing for JEE 2021, how to prepare for that, okay? So, यहाँ पे मैं आपको पूरे एक साल का action plan दूंगा and how you are supposed to study because a lot of you are not even going to a coaching classes right now. I think most of you are not going to a coaching classes right now because of the outbreak and So, बात करते हैं उसके बारे में कि यार कैसे हमको पढ़ना है उस ड्यूरेशन में. ओके सो सबसे पहली बात कि फर्स्ट थिंग विच यू हैव टू रियलाइज इज दैट वन ईयर इज अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. ओके एंड इट्स नॉट इवन वन ईयर, यू हैव गॉट ऑलमोस्ट वन ईयर एंड टू थ्री मंथ्स बिफोर योर जेई एडवांस्ड. ओके सो दिस इज अ वेरी लॉन्ग अमाउंट ऑफ टाइम विच यू हैव लेफ्ट एंड यू कैन डू रियली रियली वेल इवन इन दिस वन ईयर. ओके आई एम इवन टेलिंग यू कि इफ यू आर वेल प्रिपेयर्ड यू कैन इवन हिट रैंक वन इन दिस वन ईयर. ओके irrespective of whether you are a dropper, whether you are in class 11th, whatever. Okay, so first thing first that you should be clear with your basics of class 11th. This is a must have. Okay, if you are not clear with your class 11th, then you cannot proceed forward. Okay, now for clearing class 11th, there are two ways. First of all, you can go to your notes, you can go to your coaching sheets and start studying them from scratch. This will take you like 2-3-4 months at least. Okay, and you will still not have a very good understanding because you have taken so much time. Okay, but what I would recommend instead is, which I've personally done, is that we have made a course on AcadBoost called Class 11th Revision Course, in which we have tried to cover all the basic concepts of Class 11th in just a matter of almost 35 to 40 hours. Okay, so that can be completed even in this quarantine period in which the classes are not being held. Okay, so you can try that out. Okay, so now you will ask ki usually it takes 2 to 3 months aap kaise kar rahe ho 35 hours mein. So what you have done is ki jo basics chahiye hote hai 11th ke basics jo hame pata hone hi hone chahiye before going to 12th wo humne wahan pe cover kiye hain, to aap bahut kam duration mein you can learn that. Okay, so you can check that out in the description. Uski humne kafi sare validity variants nikale depending on affordability, 1 month, 3 months, 6 months, 1 year. Main recommend karunga 1 year ka lo to best hai kyunki wo tum sabse zyada baar rakhoge and you can always revise whenever you need. Okay, so ये तो रहा आपका कि आप किस तरह से 11th के basics clear करोगे. एक बार आपके 11th के basics clear हो गए, then you would be ready to go for class 12th content. Okay, now a lot of class 12th content is dependent on class 11th content. So once you are done with your basics, you can start studying them. So my recommendation is that once you have done this thing, once you have done the course, then you should focus more on your 12th. Okay, why am I saying this? Because you are not clear with your basics of 11th, so you will not have any problem in understanding class 12th concepts because you were weak in 11th, because you are no longer weak in 11th. Okay, ab tumhara kaam kya rehna chahiye ki yaar ab hum 12th mein aa gaye, so ab hum acche se padhenge. 12th mein aapka jo bhi coaching hai, jo bhi study material follow karte ho, I think pretty much everyone would be enrolled in some coaching center with some kind of स्टडी मटेरियल. ओके इवन जो लोग स्टडी मटेरियल नहीं रखते हैं वो कुछ ना कुछ बुक्स फॉलो करते ही करते हैं. सो उन बुक्स को फॉलो करो और उनमें 12th का तुम एकदम रेगुलर तरीके से पढ़ो जैसे तुम्हारा पूरा एक साल का प्रिपरेशन होता है. उसमें किसी तरह की काटापटी कुछ भी नहीं करनी है. यू हैव टू स्टडी इट रियली रियली वेल. ओके उसमें पहले थ्योरी पढ़ो, फिर क्वेश्चंस लगाओ, एग्जाम्पल्स करने हैं, DBPs, जो भी प्रोसीजर है एकदम प्रॉपर करने हैं. ठीक है, तो अभी क्या चल रहा है, तो आपकी प्रिपरेशन में यूजली 11th का पोर्शन रहता है, 12th का पोर्शन रहता है. 12th का पोर्शन आप बिल्कुल सही कवर कर रहे हो. क्यों? क्योंकि मैंने आपको कहा कि आप ढंग से पढ़ रहे हो उसको. 11th के पोर्शन में आपके बेसिक सारे क्लियर हो गए थैंक्स टू क्लास 11th रिविजन कोर्स बाय AcadBoost. ठीक है, मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि उस कोर्स के अलावा मुझे एटलीस्ट कोई तरीका नहीं पता है कि आप कम समय में, इतने कम समय में कैसे कवर कर सकते हो. ठीक है, विच इज़ वाई आई मेड दैट थिंग. सो उसको लेने में काफ़ी फायदा है, आप ले सकते हो, अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा एटलीस्ट अकॉर्डिंग टू मी. अगर वो नहीं लेते हो बाय द वे, तो आई वुड से कि शॉर्ट नोट्स वगैरह कुछ तो तुमने बनाया होगा 11th में, उनको पढ़ सकते हो. अगर शॉर्ट नोट्स भी नहीं बनाए थे 11th में, देन आई वुड से कि अब एटलीस्ट NCERT वगैरह पढ़ लो, उससे कुछ तो आइडिया मिल जाएगा. तो ठीक है, सो नाउ अब हमें देखना है कि 11th का पुराना पोर्शन स्ट्रॉन्ग कैसे करना, क्योंकि बेसिक्स क्लियर करवाए थे अभी हमने. ठीक है, तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है बहुत सारी. तो आपको जब जब टाइम मिलता है ना, संडेज हो गए, हॉलीडेज हो गए, उसमें आपको पकड़नी है अपनी कोचिंग की शीट्स या जो भी आपका स्टडी मटेरियल है. HC वर्मा पकड़ने तो HC वर्मा पकड़ो, एदास गुप्ता पकड़नी तो एदास गुप्ता पकड़ो, अरियन पकड़नी तो अरियन पकड़ो, सेंगेज पकड़नी तो सेंगेज पकड़ो. जस्ट ग्रैब दोज बुक्स एंड स्टार्ट स्टडिंग दोज चैप्टर फ्रॉम स्क्रैच एंड स्टार्ट विद अ प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच फर्स्ट. ओके, स्टार्ट विद अ प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच फर्स्ट. व्हाट यू शुड बी डूइंग राइट नाउ इज कि तुम बुक को लो. ठीक है, बुक के अंदर क्वेश्चन लगाने शुरू करो उन बेसिक्स के बेस पे जो तुमने 11th वाले कोर्स में पढ़े थे AcadBoost पे. नाउ इफ यू आर एबल टू सॉल्व देम वेरी ग्रेट. ठीक है, इफ यू नॉट एबल टू सॉल्व देम ट्राई टू रीड द थ्योरी
एंड सी द सोल्यूशन ऑफ वट एवर, बट दिस वे यू विल बिल्ड अप स्लोली. ओके, तो तुम्हारा 12th चल रहा है, 11th का तुमने बेसिक के बाद क्लियर कर लिया, तो 12th में कोई दिक्कत नहीं आ रही है, ठीक है, और हम प्रॉब्लम सॉल्विंग किए जा रहे हैं साइड बाय साइड. तो ये चीज़ करोगे ना, आई थिंक इन 3 to 4 months ना तुम्हारा 11th का अच्छे से रिविजन हो जाएगा. लाइक 11th में तुमने जो बैकलॉग छोड़ी हुई थी ना, दे वुड बी कंप्लीटली क्लियर अकॉर्डिंग टू मी, इफ़ यू फॉलो दिस स्ट्रेटेजी रियली रियली वेल. ओके, और इसके बाद देखो ये लगभग चलता है नवंबर तक, ठीक है, नवंबर तक आपका 12th का सिलेबस कंप्लीट करा दिया जाएगा आपकी कोचिंग में, और आपका ये जो चीज़ है 11th का रिवीजन भी 2 बार हो जाएगा मेरे अकॉर्डिंग, ढंग से चले तो. ओके, सो नाउ व्हाट वी आर लुकिंग एट इज कि तुम नवंबर में बैठे हो एंड तुम्हारे पास जेई 2021 आने वाला है तुम्हारा, ठीक है, उसके बाद तुम्हें एकदम प्रॉब्लम सॉल्विंग मोड में चले जाना है. व्हाट योर गोल शुड बी नाउ इज कि तुम लोग एकदम खतरनाक प्रॉब्लम सॉल्विंग करो और अपने रैंक को बूस्ट करने के लिए ट्राई करो, ठीक है. हम अपनी तरफ से भी कोर्सेज ऑलरेडी डाल रखे हैं, हमने एब्सोल्यूट मैटलैब हो गया, या इवन हम फ्यूचर में भी डालेंगे, इवन प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए भी हम कोर्सेज डालने का सोच रहे हैं, तो तुम उनसे डायरेक्टली बेनिफिट उठा सकते हो. ओके, तो जैसे अभी फ्यूचर में हम एक 11th क्लास का प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्स भी लाएंगे, तो ये जो बेसिक्स मैंने बताया ना, उसके अलावा यू कैन ऑल्सो सॉल्व दैट कोर्स टू, जो मैं कह रहा था ना प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी चाहिए आपको जिससे आप 11th का भी अच्छे सीख जाओ, वो भी हम लाने वाले हैं थोड़े दिन में, ठीक है. पूरी एक साल की चीज़ में थोड़ा सा भी टाइम लगेगा, बट वी विल ट्राई टू लॉन्च दैट एज सून एज पॉसिबल, है ना, तो वो सब रहेगा, ठीक है. तो वंस यू आर इन नवंबर, आई वाज सेइंग कि यू शुड गो इनटू द टेस्ट मोड, प्रैक्टिस मोड, इस तरह का, तब आपको अपनी मिस्टेक्स कवर करनी, कि आपके कुछ गोल्स गैप्स रह गए होंगे 11th में भी 12th में भी, उनको कवर करना, टेस्ट सीरीज लगाना, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना, डाउट सॉल्व करना, ठीक है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जहाँ जहाँ पे नहीं उनको करना, कुछ कुछ चीज़ें भूल जाते हैं उनको रिवाइज करना, इनऑर्गेनिक लोग भूल जाते हैं उसको रिवाइज करना, ये सब रहेगा, ठीक है. तो तब आपके लिए बाकी कोर्सेज जो है अपने एब्सोल्यूट मैटलैब वगैरह वो भी काम आएंगे, ठीक है. और जो लास्ट के 4 महीने रहते हैं, जैसे आपका जनवरी हो गया, ठीक है, तो जनवरी मेंस जो होता है उसमें दिसंबर रहता है मेनली, दिसंबर में आपको पूरा फुल ऑन टेस्ट मोड में चल रहा है, जैसे मैंने इस साल बच्चों को बताया था, तो उसमें क्या क्या हो गया, आपका रैंक बूस्टर, NCERT, टेस्ट पेपर्स, अच्छे वाले क्वेश्चंस जो आपने कोचिंग में मार्क कर रखे हैं उनको आपको सॉल्व करना रहता है. फिर यू गेट अ 3 months पीरियड बिटवीन जनवरी मेंस एंड अप्रैल मेंस, उसमें 1 महीना तो बोर्ड के नाम चला जाता है और अप्रैल मेंस के नाम चला जाता है, बाकी जो 2 महीने बचे हैं प्लस आपके पास जो अप्रैल के बाद पीरियड बचेगा, दोस 3 months शुड बी यूटिलाइज फॉर जेई एडवांस्ड. ओके, तो अभी आप जेई एडवांस में पढ़ रहे थे, वेल एंड गुड, बट तब आपको एकदम प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड टेस्ट सीरीज मोड में जाना है फॉर जेई एडवांस्ड. ओके, इतना करोगे अच्छे से निकलेगा. तो अब अलग अलग स्टेप्स में मैं वीडियोस बनाऊंगा कैसे पढ़ना है. अभी मैंने तुम्हें क्या बोला है, अगले 15-20 दिन तक तुम्हें 11th का रिवीजन का कोर्स लेना चाहिए और 11th अपनी रिवाइज करनी चाहिए अगर वीक है तो, ठीक है. ये स्पेशली उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा जिनकी 11th में या तो कोचिंग गए ही नहीं थे, गए थे बट अच्छे समझ में नहीं आया, या इन जनरल चीज़ें भूल के बैठे हुए हैं, जो आई थिंक 99% एस्पिरेंट्स के साथ होता है. अगर तुम एकदम ही खतरनाक लेवल आदमी हो कि भाई 12th का पढ़ के बैठे हुए हो 11th में, तो आए तो पता नहीं, उस केस में तुम यू शुड प्रॉबली गो फॉर सम अदर स्टफ, लाइक कुछ ओलंपियाड का लगा लो, यूरोडोब लगा लो, ये सब कर सकते हो, ठीक है. बट अगर तुम्हारे 11th के बेसिक्स ही हिले हुए हैं, देन आई वुड रिकमेंड कि अभी अगले 15 दिन में बेस्ट इन्वेस्टमेंट यही होगा कि आप 11th रिवीजन वाला कोर्स देख सकते हो. उसका वैलिडिटी आई थिंक आपको 6 to 1 year का लेना चाहिए, 6 months to 1 year का बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म रिवीजन का सोचना है. ओके, अब आगे आगे जैसे हम बढ़ेंगे, लेट से कि प्रिपरेशन में 1 महीना बचा एग्जाम में, 6 महीने बचे, तो क्या करना है, सब पे वीडियो बनाऊंगा. लेकिन अभी बच्चों को क्या करना है कि सब अभी पढ़ना शुरू कर दो, रोज 10-10 घंटे 12-12 घंटे पढ़ना शुरू करोगे तब जाके टॉप IITs में जा पाओगे, ठीक है. अभी टाइम है तुम्हारे पास, तुम्हारे सीनियर लोगों ने यही गलतियाँ की थी जो मैं बोल रहा हूँ, कि बेसिक्स क्लियर नहीं करना 12th में जाने से पहले, 12th में ध्यान नहीं देना, 12th के पैरेलल में 11th चलाने में गड़बड़ी कर देना, ठीक है, एग्जाम से 1 महीने पहले सीरियस होकर टेस्ट पेपर प्रिपरेशन सॉल्व नहीं करना, मेंस को ज़्यादा टाइम दे देना, एडवांस को कम दे देना, ठीक है, ये सब गलतियाँ यूजली लोग करते हैं. मैं हर स्टेप पे तुम्हें वीडियोस बना के बताऊंगा कि व्हाट मिस्टेक्स पीपल यूजली मेक एंड व्हाट यू हैव टू अवॉइड. सो अभी सबसे बड़ी गलती लोग क्या करने वाले हैं कि 12th में जाएंगे 11th का पढ़े बिना, ठीक है. अगर 11th में पढ़े बिना 12th में जा रहे हो, बहुत दिक्कतें आएंगी, समझ ही नहीं आएगा तुम्हें, ठीक है. तो क्या करेंगे सबसे पहले अपन लोग, सबसे पहले अपने 11th के बेसिक्स क्लियर करेंगे. बेस्ट वे तो कोर्स का है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है. अगर वो नहीं लेना है तो आप किसी तरह के आपने शॉर्ट नोट बना रखे हो वो पढ़ सकते हो, वरना NCERT हो गया ये सब भी पढ़ सकते हो, ठीक है, अगर डिपेंडिंग ऑन आपको कितना टाइम पैसा जो भी इन्वेस्ट करना है, ठीक है. तो ये होगी बात, और पढ़ना शुरू कर दो भाई, ठीक है. अभी पढ़ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो नहीं किया कितना भी कुछ करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है. पढ़ने से ही टॉपर्स बनते हैं, बिना पढ़े कोई टॉपर नहीं बनता. लास्ट के 1 महीने में किसी का JEE में अच्छा रैंक नहीं आता है, निकाल सकते हो, कट ऑफ निकलते हैं, बिल्कुल निकलते हैं. अच्छी रैंक उसी बच्चे की आएगी जो पूरे 2 साल या एटलीस्ट पूरे 1 साल अच्छे से पढ़ा है. तो अभी का जो हुआ पास्ट भूल जाओ, तुमने गलतियाँ की होंगी कोई दिक्कत नहीं है, अब पढ़ने बैठ जाना, ठीक है. सो आई होप दिस वीडियो हेल्प्ड यू,
डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ बुक्स भी डाल रखी हैं, मैंने कुछ आर्टिकल्स भी डाल रखे हैं जेईई के एकेडबूस के, उनको प्लीज़ रीड करते रहो। उसको आप एकेडबूस की जो वेबसाइट है उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ से आपको डेली अपडेट्स मिलते रहते हैं, मतलब कुछ भी हम नया डालते तो आता है तो उसमें आपको लिंक्स आर्टिकल्स वगैरह मिलते हैं। कोरा पे भी मैंने काफ़ी कंटेंट डालता हूँ, आप फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे आप मुझे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो @kalpit.veerwal पे, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप यूज़ करना चाहो ना तो बहुत सारी चीज़ें, यूट्यूब चैनल है, कोरा है, वेबसाइट है, इंस्टाग्राम है, चीज़ें बहुत सारी हैं, बस आपको पढ़ने की डेडिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। अगर तुम्हें और डिटेल में पढ़ना है तो हमने पेड कोर्सेज भी लॉन्च करके बहुत सारा कंटेंट है, ठीक है। मतलब पढ़ते पढ़ते तुम थक जाओगे लेकिन कंटेंट ख़त्म नहीं होगा, तो अच्छे से पढ़ेंगे, एक साल पूरी जान लगा दो भाई, इट विल बी वेरी वेरी गुड फॉर यू। ओके, आई होप यू लाइक दिस वीडियो, थैंक्स लॉट फॉर वॉचिंग गाइस। और जेई 2022 के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं ना, उनके लिए भी अभी एक कोर्स फिल्म हो रहा है, तो उस कोर्स में हमने बेसिकली ये कवर किया है कि 10th टू 11th बच्चे जाते हैं ना, सो दे हैव अ लॉट ऑफ ट्रबल, क्योंकि उनको मतलब एक चीज़ तुमने देखी होगी, जो जेई टॉपर्स होते हैं ना यूजली वो 10th तक बहुत पढ़े हुए होते हैं, लेकिन उन्होंने ओलंपियाड वगैरह NTSC वगैरह निकाल रखे होते हैं, क्योंकि उनका दिमाग थोड़ा शार्प होता है। तो वो दिमाग शार्प कैसे करना 11th में जाने से पहले या 11th में जस्ट जाते जाते, वो हम बताएंगे उस कोर्स में। तो वो कोर्स KEPY के लिए भी यूज़फुल है, आपके ओलंपियाड्स के लिए भी यूज़फुल हो गया, आपका IGSO वगैरह एग्जाम्स के लिए यूज़फुल है, NTSC एग्जाम के लिए यूज़फुल है, इन सब चीज़ों के लिए, या इवन 11th में जाने से पहले आपको JEE प्रिपरेशन के कुछ फंडामेंटल्स बिल्ड करने, उसके लिए यूज़फुल रहेगा। उसके लिए भी साइनअप के लिए आप लिंक देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है ना। सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो, ऑल द बेस्ट गाइस, है ना, सेफ रहो, सतर्क रहो, सुरक्षित रहो।